Bismillahirrahmanirrahim. Poem The Rain. Something about the poet. W.H. डेविस 1817 में वेल्स में पैदा हुआ। इसकी सारी उम्र इंतहाई अफलास और गुर्बत में गुजरी, लेकिन इसके साथ साथ वो फितरत के हुस्न पर भी नज़र रखता है। वो खुद को एक दरख्त के नीचे बैठे हुए गरीब आदमी की तरह महसूस करता है जो बारिश में भीग रहा है, लेकिन ऑप्टिमिस्ट होने की वजह से वो ज़िंदगी के सिर्फ तारीक पहलू को ही नहीं देखता, बल्कि इसकी नज़र इसके रोशन पहलू पर भी रहती है। बारिश से भीगने के बावजूद गरीब आदमी बारिश के कतरों को पत्तों पर गिरते देखकर लुत्फ़ अंदोज़ होता है और तवक्को करता है कि बारिश के थम जाने के बाद जब सूरज निकलेगा तो मंजर और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। आई हियर लीव्स ड्रिंकिंग रेन। मैं पत्तों पर बारिश पड़ने की आवाज़ सुनता हूँ, ऐसा लगता है कि जैसे वो पानी पी रहे हैं। आई हियर रिच लीव ऑन टॉप। मैं ऊपर वाले घने पत्तों पे बारिश पड़ने की आवाज़ सुनता हूँ। गिविंग द पुअर बीनीथ, कि नीचे सूखे पत्तों को पानी पहुँचाते हुए। ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप, कतरा कतरा। दिस इज़ अ स्वीट नॉइज़ टू हियर। ये आवाज़ बड़ी ही सुरीली है, बड़ी ही मधुर है। These green leaves drinking near, ये सब्ज पत्ते मेरे करीब ही पानी से सैराब हो रहे हैं। Now its explanation. In these lines the poet explained the charm of rain very beautifully. इन लाइनों में शायर बारिश की रानाई को बड़ी खूबसूरती से बयान करता है। It seems as if the leaves are drinking water. ऐसा लगता है कि जैसे पत्ते पानी पी रहे हैं। The leaves on the top of the trees are fully benefited from the rain. So the poet calls them the rich. जो ऊपर वाले चोटी के पत्ते हैं, घने पत्ते हैं, वो पानी से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, लिहाजा शायर उनको अमीर लोगों से तशबीह देता है। The leaves on the lower branches are not properly benefited from the rain, so the poet calls them the poor. नीचे वाले पत्ते जो हैं वो पानी से पूरी तरह मुस्तफ़ीद नहीं हो रहे, लिहाजा शायर उन्हें गरीब लोगों से तशबीह देता है। And when the sun comes out, जब सूरज निकल आएगा, आफ्टर दिस रेन स्टॉप, बारिश के रुक जाने के बाद, एंड वंडरस लाइट विल फिल ईच डार्क राउंड ड्रॉप, हैरान कर रोशनी रोशन कर देगी हर स्याह गोल कतरे को। आई होप द सन शाइन्स ब्राइट, मैं उम्मीद करता हूँ कि सूरज पूरी आबोताब से निकलेगा। इट विल बी अ लवली साइट, ये एक दिलकश मंजर होगा। In this line the poet explains that when the rain stops, इन लाइनों में शायर बयान करता है कि जब बारिश रुक जाएगी, the sun will come out fully, सूरज पूरी आबोताब से निकल आएगा। It will brighten each and every drop of the rain, ये हर कतरे को रोशन कर देगा। Resting on the green leaves, जो कि ग्रीन पत्तों पे रुका हुआ है। Everything will look beautiful and bright, हर चीज़ रोशन और खूबसूरत हो जाएगी। द होल एटमॉस्फेयर विल लुक चार्मिंग, मंजर बहुत ही दिलकश दिखाई देगा। आई होप द पीपल विल कम आउट टू एंजॉय द ब्यूटी ऑफ नेचर, मैं उम्मीद करता हूँ कि लोग बाहर निकल आएंगे इस मौसम की खूबसूरती से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए। नाउ इट्स क्वेश्चन आंसर। व्हाट इज़ द मेन आइडिया थीम ऑफ द पोएम द रेन? द रेन, द मेन आइडिया ऑफ द पोएम इज़ that nature provides enjoyment of different kinds. It appeals to the heart of human being. What happened when the rain stops and sun comes out? How does the sun rise after rain? What happened when the sun shines brightly? इन तमाम सवालों का जवाब बेसिकली एक ही है। When the rain stops, the sun comes out fully. जब बारिश रुकती है, सूरज अपनी पूरी आबोताब से निकल आता है। Everything will look ब्यूटीफुल, हर चीज़ बड़ी खूबसूरत नज़र आएगी। द होल एटमॉस्फेयर विल लुक चार्मिंग, तमाम जो मंजर है बड़ा खूबसूरत दिखाई देगा। द पीपल कम आउट टू एंजॉय द ब्यूटी ऑफ नेचर, और लोग बाहर आ जाएंगे उसकी खूबसूरती से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए। क्वेश्चन नंबर 3, हाउ कैन अ रेनी डे बी एंजॉयड? अ रेनी डे कैन बी एंजॉयड इन मैनी वेज. We can enjoy it by playing different games, listening music and eating delicious dishes. It can also be enjoyed by arranging picnic parties. हम इसको
बहुत तरीके से इसको लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। हम इसमें डिफरेंट गेम्स खेल सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, ईट डिलीशियस फूड्स और मुख्तलिफ़ किस्म के खाने पका के उससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इट कैन आल्सो बी एंजॉयड बाय अरेंजिंग पिकनिक पार्टी। इसके लिए हम पिकनिक पार्टीज़ को भी अरेंज कर सकते हैं। What kind of sound is produced by the rain? How does the poet feels when he hear rain falling? When the raindrops fall on the leaves, it produces sweet sound. This melodious sound appeals to the heart of the poet. The poet enjoys this sound